कैसे हैं आप सभी। आज मैं आपको देने वाली हूँ बेबीज़ के लिए एक बड़ी अच्छी टिप। अगर आपके बेबी को कोल्ड होता है या कफ होता है, जमा हुआ है छाती में, तो आपने क्या करना है, थोड़ा सा सरसों का तेल लेना है, उसमें 5-6 लहसुन की ये कलियाँ डालनी है, ठीक है। और उसको उस तेल को ऐसे जला लेना है, ठीक है। उसके बाद इस तेल को ठंडा करके अपने बच्चे की छाती पे लगाना है, ठीक है। तो इससे बहुत अच्छा फ़र्क पड़ता है। तो ये रेमेडी आप ज़रूर यूज़ करें अपने छोटे छोटे बच्चों के लिए। मैं नाया को मोस्टली ये लगाती रहती हूँ, तो आप इसे ज़रूर यूज़ करें। थैंक यू सो मच।